क्या आपने कभी छींकों को जबरदस्ती रोकने की कोशिश की है? अगर हाँ, तो अगली बार ऐसा करने से पहले ये सुन लो, एक छींक की रफ्तार 150 किलोमीटर प्रति घंटे होती है, यानी ये कार से भी तेज स्पीड में बाहर निकलती है। लेकिन अगर आप इसे रोकने की कोशिश करते हैं तो ये आपके दिमाग और कानों पर जबरदस्त दबाव डाल सकता है, जो कभी कभी खतरनाक भी हो सकता है। तो अगली बार जब छींक आए, उसे रोकने की कोशिश मत करना। क्या आपने कभी छींक को रोका है? कमेंट में बताओ। और अगर आपको ये बात चौंकाने वाली लगी तो सोचो क्या होगा अगर आप खुली आंखों से छींकने की कोशिश करें। जानने के लिए जुड़े रहिए।